नमस्कार, मेरे YouTube पर आने के लिए आप सबका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है खांसी, जुकाम, साइनस, नजला और कब्ज को दूर करने का रामबाण घरेलू उपाय। ये खांसी, जुकाम, साइनस, कफ, कब्ज रोगों को दूर करने का घरेलू उपचार। इसमें हमने करना क्या है? बादाम गिरी 100 ग्राम ले लेनी है, देसी खंड 50 ग्राम ले लेनी है, काली मिर्च 20 ग्राम ले लेनी है। इन सब का पाउडर बना लेना है। बनाकर इन सब का पाउडर रात को या सवेरे या 2 टाइम भी ले सकते हैं। हम गुनगुने दूध के साथ, पानी के साथ ले सकते हैं और इससे आपकी कुछ ही दिनों में जो कब्ज है वो दूर हो जाएगी और जो जुकाम है, साइनस की तकलीफ है, नजला है, कफ के रोग हैं, वो भी बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। धन्यवाद।